हेलो गाइस, क्या आपको पता है अगर जो बड़े बड़े हेलीकॉप्टर्स होते हैं उनको एक देश से दूसरे देश ले जाने में कौन हेल्प करता है? तो आप कहोगे वो उड़ के चले जाते हैं। नहीं, उनको शिप के द्वारा लेके जाया जाता है। ओके, और वो भी कैसे? वो भी ऐसे व्रैप करके। अब व्रैप करके क्यों? क्योंकि जो सी वाटर होता है वो इन सरफेसेस को डैमेज कर देता है, इसलिए इनको व्रैप करके लेके जाया जाता है। और तो ये फैक्ट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।